Okay students, good morning. We will start from here today. In life, every man has five obligation. हर व्यक्ति के लिए दो obligation होती हैं life में. Obligations to his family. First obligation for his family and to his parents, to his wife and children, and he has an obligation to his people. His country, his community, okay? His country. देखिए, two types of obligations in our life always. First type of obligations for our country. First preference we will give to our family, and second preference we will give to our society, and also country, and also our community. Which is also very important in our life. Most of the people give the first place to family, but some people pay first place to their country, and they are always remembered by us. As Nelson Mandela also preferred country in the first position. And a civil and human society. Each man is able to fulfill those obligations and according to his own inclinations and abilities. Now, everybody should have to fulfill their obligations according to his own inclinations, it means natural tendencies of behavior and abilities. And whatever, what are the abilities in them, how they can do work perfectly. So they decided according to it what should do first, okay? Which type of obligations should be fulfilled first of all. Now, next thing. In South Africa, but in a country like South Africa, it was almost impossible for a man of my birth and color to fulfill both of those obligations. But in a country, लेकिन एक country में, South Africa में, it was almost impossible, ये बात बिल्कुल impossible थी for a man of my birth की and color, जो ऐसा व्यक्ति जो मेरे birth और color के बारे में to fulfill both of those obligations, जो कि दोनों obligations को fulfill कर सके. In South Africa, a man of color who attempted to live as a human being was punished and isolated. यानी नेल्सन मंडेला कह रहे हैं कि ऐसा व्यक्ति जो कि ब्लैक पीपल हो, उसको उसके लिए किसी तरह की अपॉर्चुनिटीज नहीं थी, किसी तरह की पॉसिबिलिटीज नहीं थी. इट मींस वो आइसोलेटेड कर दिया जाता था, वो पनिश्ड किया जाता था अगर वो एक ह्यूमन बीइंग्स के जैसे रहना चाहे तो. ओके, सो नाउ नेल्सन मंडेला is describing about the condition of black people when the white supremacy ruled over there. In South Africa, a man who tried to fulfill his duty to his people was inevitably ripped from his family and his home and was forced to live a life apart. In South Africa, a man who tried to fulfill his duty. In South Africa, में एक व्यक्ति जो कि अपनी duties को fulfill करना चाहता है, to his people, was inevitably, it means unavoidably, ripped from his family and his home, ठीक है? And was forced to live a life apart. ऐसी जिंदगी जीना पड़ता था उसे, जो कि अपने परिवार से, अपने लोगों से भी उसे दूर रहना पड़ता था, after a life existence of secrecy. And rebellion. अगर कोई व्यक्ति जरा से भी गुप्त रूप से, अगर कोई सीक्रेट से, मतलब जरा सा भी अपोज कर जाता था, रिबेलियन हो जाता था अपनी कंडीशंस से, तो उसके ऊपर उसको एकदम आइसोलेटेड कर दिया जाता था और उससे बहुत मिसबिहेव किया जाता था. आई डिड नॉट इन द बिगिनिंग चूज टू प्लेस माई पीपल अबव माई फैमिली. स्टार्टिंग में नेल्सन मंडेला ने भी अपनी फैमिली से ऊपर नहीं माना था कंट्री को. But in attempting to serve my people,
I found that I was prevented from fulfilling my obligations. As a son, a brother and a father and a husband. तो मैंने देखा, first of all वो बोल रहे हैं कि मैंने देखा कि I found that I was prevented, मुझे रोका जा रहा है मेरी obligations को fulfill करने के लिए. As a son, मेरी obligations जो है brother के रूप में या फिर father के रूप में या husband के रूप में. I'm not capable to fulfill all the obligations. So that is why he was much worried about it. Now, I was not born with a hunger to be free. I was born free in every way that I could know. It means I was not born with a hunger to be free. Single person, it means I never want to be free. But I want that all the people who are living with us, they should be free also. So now, I was born free in every way. And Nelson Mandela wants to be free in every way of life that I could know. Okay, free to run in the fields near my mother's hut. Okay, in boyhood, क्या था उसका freedom का मतलब? Run in the fields near my mother's hut. Mother की झोपड़ी के पास वो पूरी जगह आराम से घूम सकते थे, रन कर सकते थे, फ्री टू स्विम, स्विमिंग फ्री थी, क्लियर स्ट्रीम में, रिवर में, एंड दैट रन थ्रू माय विलेज, जो कि मेरी विलेज में बहती थी, फ्री टू रोस्ट मीस अंडर द स्टार्स, इस मींस जो भी खाना बनाना था उसके लिए भी फ्री था, एंड राइट टू ब्रॉड ब्लॉक्स ऑफ सैड स्लो मूविंग बुल्स, यानी कि मैं बुल्स पर भी सवारी करने के लिए free tha. As long as I obeyed my father and avoided by the custom of my tribe, I was not troubled by the laws of man or God. As long as jitne lambe samay se I obeyed my father, mere father ko obey karta tha, and avoid by the custom of my tribe, aur maine apne tribe ke custom ko jab tak maine unse dur nahi raha, to I was not troubled by the laws of man and God. I was not troubled. मैं कोई परेशान नहीं था. जो भी laws बनाए थे man ने या God से, उनको लेकर किसी तरह से मैं परेशान नहीं था. It was only when I began to learn that my boyhood freedom was an illusion. फिर मुझे अचानक से पता पड़ा कि ये सब तो एक illusion है. Okay, it is not real. It is only seem real. तो when I discovered as a young man, जब मैं young man था, उसके बाद that my freedom had already been taken. From me, तब मुझे समझ में आया कि मेरी फ्रीडम को मुझसे ले लिया गया है, एंड ऑलरेडी बीन टेकन, दैट आई बिगिन टू हंगर फॉर इट, जिसके लिए मुझे हंगर थी. इट मींस मैं जैसे फ्रीडम प्राप्त करना चाहता था. एट फर्स्ट एज अ स्टूडेंट आई वांटेड फ्रीडम ओनली फॉर माई सेल्फ. जब मैं स्टूडेंट था तो मैं फ्रीडम चाहता था केवल अपने लिए. द ट्रांजिटरी फ्रीडम, ये तो ऐसी फ्रीडम है जो ट्रांजिटरी फ्रीडम है, इट मींस परमानेंट नहीं है. ऑफ बीइंग एबल टू स्टे आउट एट नाइट, घर से बाहर रहना रात को भी, रीड व्हाट आई प्लीज, जो भी चाहो वो पढ़ना, एंड गो वेयर आई चूज, जहां जाओ, जहां जाना चाहो वहां चले जाना. लेटर एज अ यंग मैन इन जॉन्सबर्ग, ठीक है, बाद में एक यंग मैन के रूप में कहां पर, जॉन्सबर्ग. I yearned for the basic and honored freedom. Now I know about the basic and honored freedom. What is freedom? In young age, he know what is freedom. Of achieving my potential, of earning my keep, of marrying and having a family. The freedom not to be obstructed in a lawful life. It means freedom. देखिए जो freedom है वो आई एम फॉर बेसिक और ऑनरेबल फ्रीडम की बात कर रहा हूं मैं, ऑफ अचीविंग माय पोटेंशियल, जिसमें मैं अपना पोटेंशियल अचीव कर सकूं, ऑफ अर्निंग माय कीप, अपनी लाइवलीहुड को मैं अच्छी तरह से अर्न कर सकूं, ऑफ मैरिंग एंड हैविंग ए फैमिली, और उसके बाद द फ्रीडम नॉट टू बी ऑब्स्ट्रक्टेड इन अ लॉफुल लाइफ. देखिए फ्रीडम जो है वो लॉफुल लाइफ में दूर नहीं होती, इट मींस लॉफुल लाइफ भी फ्रीडम फुल ही होती है. जैसे इंडिया इज अ डेमोक्रेटिक कंट्री, सो दैट इज व्हाई फ्रीडम है हमारा यहाँ पर, और इसके अलावा हम पूरी लाइफ को अपने हिसाब से चल सकते हैं, है ना. लेकिन जो
जो रूल्स और रेगुलेशंस हैं, जैसे टैक्सेस डिपॉजिट कराना है, जैसे बहुत सारी चीजें हैं, इनको तो हमारे लॉफुल तरीके से ही हमें जीना होगा, एंड विच इज नेसेसरी फॉर आवर कंट्री ऑल्सो. सो नाउ बट देन आई स्लोली सॉ दैट ओनली नॉट ओनली वॉज आई नॉट फ्री बट माई ब्रदर्स एंड सिस्टर्स वर नॉट फ्री. पर मैंने एक चीज देखी कि मैं जैसे फ्री नहीं हूँ वैसे ही मेरे ब्रदर्स और सिस्टर भी फ्री नहीं है. आई सॉ दैट इट वॉज नॉट जस्ट माई फ्रीडम दैट वॉज कर्टेन. मैंने देखा कि that it was not just my freedom. ये केवल मेरी freedom नहीं है, that was curtail, जिसको कि curtail कर दिया गया, खत्म कर दिया गया. But the freedom of everyone who looked like I did. सभी की freedom को खत्म कर दिया गया है, curtailed कर दिया गया है, जो मेरी तरह दिखाई देते हैं. It means जो black people हैं, उन सबकी ही freedom को खत्म कर दिया गया है. That is when I joined the American National Congress. और उसके बाद मैंने क्या किया, व्हेन आई जॉइंड अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस मैंने ज्वाइन किया, एंड दैट इज व्हेन द हंगर ऑफ माय ओन फ्रीडम बिकेम द ग्रेटर हंगर. और तब हमारी फ्रीडम जो है वो ग्रेटर फ्रीडम के ग्रेटर हंगर फॉर द फ्रीडम में कन्वर्ट हो गई. ऑफ माय पीपल, यानी मैं जो स्वतंत्रता चाहता था, जो फ्रीडम चाहता था, वो अपने पूरे पीपल के लिए, सभी के लिए चाहता था, जितने भी व्हाइट कलर के पीपल थे. इट मींस जो व्हाइट स्किन, जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था कलर की वजह से व्हाइट पीपल और ब्लैक पीपल के बीच में, मैं क्या करना चाहता था, उनमें सब में से अपने आप को अलग करना चाहता था. इट मींस मैं उनके अगेंस्ट में वर्क करना चाहता था, क्योंकि बहुत सारे लोग जो थे उनको टॉर्चर किया जाता था, जैसे भी हमारे कलर के स्किन के लोग थे, it was black people thing. It was this desire for the freedom of my people to live their lives with dignity and self-respect. Kis cheez ke liye wo freedom chahte the, ki unhe dignity bhi prapt ho and self-respect bhi mile. That animated my life, that transferred a frightened young man into a bold one. I want to be transferred. I want all the people, all black people, to be transferred young man into a bold one. Okay? ऐसे यंग मैन जो कि बोल्ड बने, ठीक है. नेक्स्ट, जो फ्रिटेंड हमारी जो छवि है आजकल, जो कंडीशन है वो कैसे है फ्रिटेंड यंग मैन की, नाउ वी शुड बी बोल्ड वन. एंड दैट ड्रव अ लॉ अवॉइडिंग अटॉर्नी टू बिकम अ क्रिमिनल. देखिए, लॉ को अवॉइड करके क्रिमिनल बनना और रिवेलियन बनना, ये कब होता है, जब कोई प्रॉब्लम हुआ करती है. देन That turn a family-loving husband into a man without a home. देखिए, family-loving एक husband जो है और वो आदमी without a home रहना चाह रहा है, it means कोई ना कोई problem है. Now that force a life man to live like a monk. और कई बार monk के जैसा जीवन बिताना चाह रहा है. I am no more virtuous or self-sacrificing than the next man, but I found that I could not even enjoy the poor and limited freedoms. Now he is not angry because of he wants to take, I am no more virtuous or self-sacrificing than the next man. Okay, but I found that I could not even enjoy the poor and limited freedoms. वो कह रहे हैं कि अब मैं कोई poor और limited freedom को enjoy नहीं करना चाहता. मैं बहुत, जिन लोगों ने virtuous लोगों ने अपने सेल्फ सैक्रिफाइसिंग किए, लेकिन मैं उनकी तरह नहीं होना चाहता. मैं पुअर और लिमिटेड फ्रीडम्स को एंजॉय करना नहीं चाहता. आई वाज अलर्ट व्हेन आई नो न्यू माय पीपल वर नॉट फ्री. और आई वाज अलाउड, मुझे ऐसा अलाउड किया गया, व्हेन आई न्यू माय पीपल वर नॉट फ्री, जब मैंने देखा जाना कि वो पीपल जो है वो फ्री नहीं है. फ्रीडम इज इनडिवाइजेबल, फ्रीडम जो है वो इनडिवाइजेबल है. ओके, the chance of anyone of my people were the chance of all of them. Agar koi bhi, the chance of anyone, kisi ke bhi pairon mein ya chain hai, it means unhe roka gaya hai, it means my people were the chance on all of them. It means sabhi par restrictions lag rahi, ek par nahi. The chance on all my people were the chance on me. और अगर मेरे लोगों को परेशान किया जा रहा है, इट मींस मुझे परेशान किया जा रहा है. दैट वाज द फीलिंग ऑफ नेल्सन मंडेला. आई न्यू दैट द ऑप्रेसर्स मस्ट बी लिबरेटेड जस्ट एज स्योरली एज द ऑप्रेस्ड. देखिए, मैं जानता था कि ऑपरेशर जो है, जो
परेशान करता है मस्ट बी लिबरेटेड जस्ट एज स्योरली एट द ऑपरेशन. उसी की तरह जो कि ऑपरेस्ड किया जा रहा है, यानी जो ऑलरेडी है, जिसकी जिसको परेशान किया जा रहा है, ऑपरेसर भी है, उतना ही लिबरेटेड होना चाहिए उसको उसके प्रति. एंड अ मैन हु टेक्स अवे अनदर मैन्स फ्रीडम, एक व्यक्ति जो कि दूसरे व्यक्ति की फ्रीडम को ले लेता है, इज अ प्रिजनर ऑफ हेटर्ड. ही इज लॉक्ड बिहाइंड द वॉल्स ऑफ प्रेजुडिस एंड नैरो माइंडेडनेस. ऐसा व्यक्ति ऐसे प्रिजनर की तरह है, इज लॉक्ड बिहाइंड द वॉल्स ऑफ प्रेजुडिस, जो पूर्वाग्रह यानी प्रेजुडिस के पीछे बंद हुआ हो, प्रेजुडिस के वॉल्स के अंदर बंद हुआ हो. वॉल्स मतलब होता है लोहे के जाल. एंड नैरो माइंडेडनेस, कौन सा, दो तरह की फीलिंग्स ऐसे लोगों में होती है, एक तो प्रेजुडिस और दूसरी होती है नैरो माइंडेडनेस, संकीर्ण विचारधारा. प्रेजुडिस का मतलब पूर्वाग्रह. आई एम नॉट ट्रूली फ्री इफ आई एम टेकिंग अवे समवन एल्स फ्रीडम, मतलब मैं टोटली फ्री नहीं हूं अगर मैं किसी और की फ्रीडम को चुरा रहा हूं, ले रहा हूं, जस्ट एज स्योरली एज आई एम नॉट फ्री व्हेन माय फ्रीडम इज टेकन फ्रॉम मी. और उसी तरह से है जैसे कि मेरे से कोई फ्रीडम मेरी ले लेता है तो मैं भी उतना ही परेशान हो जाऊंगा. यहाँ पर नेल्सन मंडेला ये बताना चाह रहे हैं कि फ्रीडम जो है दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है. जैसे व्हाइट पीपल के लिए फ्रीडम इम्पोर्टेंट थी, वैसे ही ब्लैक पीपल के लिए भी फ्रीडम इम्पोर्टेंट थी. और दोनों के लिए इक्विवेलेंट लॉज होने चाहिए, दोनों एक ही तरह से चलना चाहिए, ये बात नेल्सन मंडेला कहना चाह रहे हैं यहाँ पर. ना The oppressed and the oppressors are like a rod of their humanity. देखिए, एक तो oppressor जिसके ऊपर जुर्म किए जाते हैं और एक वो जो जुर्म करने वाला होता है, यानी oppressed, the oppressor are like robbed of their humanity. दोनों की humanity खत्म हो जाती है. जो problem दूसरों के लिए create कर रहा है oppressor और oppressed जिनके ऊपर problem create की जा रही है, दोनों की ही ह्यूमिनिटी को रॉब्ड किया जाता है प्रॉब्लम में. सेंस ये है कि अगर आप किसी को टॉर्चर कर रहे हैं तो उसके ऊपर भी ह्यूमिनिटी, उसकी भी ह्यूमिनिटी खत्म हो रही है, और जो टॉर्चर करने वाला है उसकी ह्यूमिनिटी भी खत्म हो रही है. दोनों तरीके से प्रॉब्लम होती है. व्हाट टाइम ऑब्लिगेशंस डस मंडेला मेंशन, कौन कौन सी ऑब्लिगेशन है जो मंडेला ने बताई है? यस टेल मी, ऑब्लिगेशन यानी बाध्यता. किस तरह की दो बाध्यताएं बताई है मंडेला ने? कैन यू टेल एनीबॉडी? देयर आर टू ऑब्लिगेशंस. ओके, फर्स्ट ऑब्लिगेशन टुवर्ड्स द फैमिली, wife, brother, husband, as a husband, as a wife, it means all the obligations towards their family. And second thing, obligations towards the country. What did being free mean to Mandela boy as a student? When he was a boy, he free to do anything, whatever he want to read, wherever he want to go, whatever he want to choose. As a student, as a boy, he was free. But how does he contrast these transitory freedom with the basic and honorable freedom? When he becomes a young man, then he thinks about these all types of freedoms, as in boyhood, as a student he was getting. These are transitory freedoms with the basic and honorable freedom. When he saw different type of torture of the black people by the white supremacy, that he knew about it, that basic freedom and honorable freedom is necessary according to Nelson Mandela. Does Mandela think the oppressor is free? Why and why not? Now, Mandela is think that oppressor is never free because of they are also robbed their humanity. In the same manner, the people who are oppressed, they are also tortured. Okay? कोई भी फ्री नहीं है. जिसके ऊपर प्रहार किया जा रहा है वो भी प्रॉब्लम में होता है. मान लीजिए आप किसी को पत्थर मार रहे हैं, इट मीन्स जो पत्थर जिसके लग रहा है वो भी प्रॉब्लम में है और आप भी प्रॉब्लम में है. क्योंकि अगर आपने किसी के ऊपर पत्थर मारा है, इट मीन्स आपको भी कोई ना कोई प्रॉब्लम है.
तो दैट्स व्हाई दोनों ही प्रॉब्लमेटिक होते हैं अगर इस तरह का बिहेवियर किया जाता है, ऑपरेशन और ऑपरेस्ट दोनों. व्हाई एंड व्हाई नॉट, आई हैव क्लियर टू यू कि दस मंडेला थिंक द ऑपरेशन इज फ्री. नो, ऑपरेशन इज नॉट फ्री. और नॉट फ्री क्यों? क्योंकि वो भी गलत कर रहे हैं और उनकी भी ह्यूमिनिटी रॉब की जा रही है. तो दैट इज द आंसर. एंड वी हैव रिटन क्वेश्चन आंसर इन कॉपीज ऑलरेडी, सो दैट्स फाइन. आई वांट टू क्लोज नाउ, माय चैप्टर इज कंप्लीटेड. इफ यू एनीथिंग वांट टू आस्क, देन यू मे आस्क. ओके, थैंक यू, हैव अ नाइस डे ऑल ऑफ यू.